Hey everyone, this is CS Harshvardhan Gaikwad from HGPA Classes Pune. Well, the CA Foundation results were declared yesterday, and yes, the percentage of passing was very, very low as compared to CA Intermediate and CA Finals. Now, this breaks down to a lot of questions actually. Number one, the students who were not able to clear in this examination, the CA Foundation students, well, they are in a very big question mark or dilemma, and that is, sir, whether we should go for September or the Jan 25 examination. Now, there are a lot of factors which will determine your this attempt. Why? Because if, let us say, you are very crystal clear with all the concepts, upper concepts bahut hi tagda hai, you have hands on every subject. But due to some mistakes, let us say, aapne maths mein bahut zyada solve kiya, uski wajah se, negative marking ki wajah se, you were not able to clear. You are in that 180s or 190s ka range and you are not able to clear 200. Practice bahut kam pada, practice questions nahi kiye, test series solve nahi kiya maine. If you are in that category, then it will make much more sense to give the September examination. Why? Because aapko sirf wo finishing touch karna hai. Haan, ek mahina, the whole month you have to, it will be do or die situation. Aapko karna hai matlab karna hi hai. But haan, the students who are not able to clear this examination, और हाँ, जिनका concepts clear नहीं, उनको लग रहा है कि नहीं यार सर, हम ऐसा हुआ है कि हमने recording classes purchase किए थे और हम ऐसे classes में गए थे जहाँ पे हमको समझ ही नहीं क्या चल रहा है, we just went for the paper. हाँ, for this category of students, it will be a, I think it will be a gamble अगर आप September दोगे. तो उससे अच्छा है आप 5 महीना आराम से तैयारी करके कॉन्फिडेंस के साथ आप जैन 25 का एग्जाम देख सकते हो विद कंसेप्चुअल क्लैरिटी. फॉर द सितंबर स्टूडेंट्स एंड आल्सो फॉर दिसंबर, रिमेंबर वन थिंग, टेस्ट सीरीज इज ऑफ मच मच इंपॉर्टेंट. नाउ आई टॉक स्पेसिफिकली फॉर सितंबर स्टूडेंट्स. अगर आप इस लेवल पे ऐसा बैठ नहीं सकते कि नहीं यार सर, मुझे एबीसीडी से करना है, नहीं बोल सकते, आपको अभी वो टाइम ही नहीं है. एक महीने में आपको सिर्फ और सिर्फ टेस्ट ही देना है और कुछ नहीं करना है. यू हैव टू सॉल्व सॉल्व एंड सॉल्व, राइट राइट एंड राइट. इफ यू आर वीक इन लॉ, यू नीड टू राइट द गॉड डैम टेस्ट पेपर्स, तब जाके आपका निकलने वाला है. हाँ, और सी, आई मेट अ लॉट ऑफ स्टूडेंट्स, सी the ones who have cleared, congratulations, you have gone to CA Intermediate. But what is that CA Foundation student doing right now, jo clear nahi hua hai? Bhai sahab, comparison karna band karo. Are yaar, mera friend aage nikal gaya, meri friend aage nikal gaya, abhi mera kya ho gaya, you know. So, 2-3 din aapka usme hi rahega. To bhai sahab, main aisa bola ki compare karna band hi kar do. Do not compare with your friends and all. Haan, agar nahi hua hai mera, iska matlab yaar, I am lacking somewhere. Kuch thoda fark kam hai. To aapko usko overcome karna hai. आपको अगर समझ में आ रहा है कि यार मैंने मैथ्स में बहुत ज्यादा लिखा है, इकोनॉमिक्स में बहुत ज्यादा लिखा है, इसका यही मतलब है कि भाई साहब इस बार कम लिखना है. They always say the CA examination is a game of what? Hard efforts and some point of luck. सब थोड़ा फर्क लग भी उसमें, not ज्यादा, थोड़ा फर्क. तो आपको उसमें क्या करना है सर? सबसे पहले यू हैव टू हैव मेंटल पीस, एकदम स्टेबल रहिए, डोंट पैनिक. अगर आपने एक अटेम्प्ट अभी हुआ है, इसका ये मतलब है यू हैव अ अपर एज ऑन एवरीबॉडी एल्स. आपका एक अपर एज रहेगा, आपको पता है क्या करना है, एनवायरमेंट कैसे है एग्जाम में, आपको उस दिन का पढ़ाई करना है, आपको इतना पता है पहला पेपर अकाउंट्स है. अब जैसे अकाउंट्स के बाद आते हो लॉ रहता है, आपको एक दिन का गैप होता है, तो आपको उस दिन भले इफ यू हैव नॉट डन एनीथिंग, आप उस दिन पैनिक में जाओगे. तो आपको इस बार नहीं करना है ऐसा, आपको पता है यार मुझे ये सेट करके रखना है. तो जो लोग सितंबर का अटेम्प्ट दे रहे हैं ना अभी, भाई साहब आपको कुछ भी करके, नो मैटर व्हाट हैपेंस, आपको पहले टेस्ट सीरीज शुरू करना पड़ेगा. प्रैक्टिस करेंगे एंड उसकी, जब आपका कंसेप्चुअल क्लैरिटी है, जब आप क्वेश्चन पेपर सॉल्व करेंगे, टेस्ट सीरीज करेंगे, आपको ऑटोमेटिकली सब कुछ याद आ जाएगा. वो लेके मत बैठो पूरा, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट का आपने सेक्शन 1 शुरू किया सर, अभी वो टाइम नहीं है. हाँ, और जो जैन 25 वाले हैं ना, आप ऐसा भी मत करो कि नहीं यार बहुत टाइम है अपने पास, अपन हर त्यौहार मनाएंगे, दिवाली आ रहा है, क्रिसमस आ रहा है, सब कुछ करेंगे. नहीं भाई, इतना भी आपको रिलैक्सेशन मत करो. 5 मंथ ऐसे निकल जाएंगे, यू आर ओनली स्किपिंग द सितंबर टाइम बिकॉज यू वॉन्ट टू हैव द कंसेप्चुअल क्लैरिटी. तो आपको पूरा फोकस लगाना पड़ेगा उसके ऊपर. ओके, सो कमिंग डाउन टू दिस, इस वीडियो का एक ही मेरा ऑब्जेक्टिव यही था कि द स्टूडेंट्स हुआ, दे हैव टू बिल्ड कॉन्फिडेंस. आपको कुछ भी करके कॉन्फिडेंस लेके आना पड़ेगा.
आप किसके लिए भी करो, आप मोमडन के लिए करो, खुद के लिए करो, वो भले आपके में गुस्सा है वो गुस्से से करो, डू समथिंग, बट डोंट सिट इन अ कॉर्नर एंड स्टार्ट क्राइंग कि नहीं नहीं हो पा रहा है मेरा, क्या करो, ये आगे निकल गई, ये आगे निकल गया, भाई बिकॉज ऑफ यू क्राइंग मार्क्स थोड़ी बढ़ने वाले आपके, वो आपको करके दिखाना पड़ेगा। आई नो इट्स अ वेरी पेनफुल थिंग टू गो थ्रू दिस सर, पहले वापस कैसे जाओ उसमें, वो चार सब्जेक्ट में कैसा इतना पढ़ाई किया था फिर भी मार्क्स नहीं निकला, आई अंडरस्टैंड एवरीथिंग, द पॉइंट इज दैट यू हैव टू कम आउट ऑफ दैट, यू हैव टू टेल यस आई कैन डू इट, तभी होने वाला है। ओके, एंड टू कंक्लूड दिस वीडियो, सो वी एट HGPA क्लासेस वी आर लॉन्चिंग टू थिंग्स, वन इज द CA इंटरमीडिएट बैच विच इज स्टार्टिंग फ्रॉम मंडे दैट इज 5th ऑफ ऑगस्ट, इफ यू आर देयर इन PCMC यू कैन कम डाउन ऑफलाइन, नो नीड टू गो टू पुणे, वी ऑल फैकल्टीज आर कमिंग डाउन टू फ्रॉम पुणे ईयर ओनली, सो वी आर स्टार्टिंग विद ऑल द डेमो लेक्चर्स फॉर CA इंटरमीडिएट। और दूसरी बात सुनेंगे मेरी, जो खास कर CA फाउंडेशन स्टूडेंट्स के लिए जो लोग का नहीं हो पाया है, ओके, उनके लिए हम टेस्ट सीरीज लॉन्च करें, ओनली टेस्ट सीरीज, ओके, रिविजन के लिए आप आराम से आपके लेक्चर में बैठ सकते हैं, जो भी चले, जो भी आपका चैप्टर बाकी है, मैं सभी लेक्चर्स का बात नहीं कर रहा, जो चैप्टर आपका मिस आउट हो गया, जो चैप्टर समझ में नहीं आ रहा, जो कंसेप्ट समझ में आ रहा, आप उसके लिए आके बैठ सकते हो, ये एक है। एंड आपका जो वीडियो लेक्चर रहता है ना जो आप बाय करते हो, वो आप सी कैसे होता है, जब आप लेक्चर्स बाय करते हो ना तो वो कंप्लीट नहीं होता है भाई साहब, इट डजंट गेट कंप्लीटेड, आप लेते तो हो पर वो कंप्लीट नहीं होता है। तो मेरा अभी एक ही है आपसे रिक्वेस्ट कि उसमें आप मत गिरो, अगर डाउट है ऑफलाइन आएंगे क्लियर करेंगे, खत्म करो बात। टेस्ट सीरीज हम अनाउंस कर रहे हैं, चैप्टर वाइज भी है और मॉक टेस्ट सीरीज भी फ्रॉम दिस कमिंग मंडे, ओके। अगर आपको इसका पूरा शेड्यूल आपको चाहिए, आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए नंबर पे आप आराम से व्हाट्सएप पे कॉल कर सकते हैं। मैं आपको वापस बोल रहा हूँ, HGPA क्लासेस वी आर अनाउंसिंग CA फाउंडेशन टेस्ट सीरीज एंड CA इंटरमीडिएट बैच, बोथ आर स्टार्टिंग। इफ यू वॉन्ट मोर इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग द CA फाउंडेशन टेस्ट सीरीज, आप दिए हुए नंबर पे आप या फोन कर सकते हो, कैन कम टू द ऑफिस इफ यू आर देयर एनीवेयर इन इंडिया, ऑनलाइन भी अवेलेबल है, हम चेक करके देंगे, ऑफलाइन अगर आप आते हो, वी आर इन PCMC राइट नाउ, सो यू कैन कम यू एंड टेक द एडवांटेज ऑफ दिस, ओके। एंड बिफोर गोइंग प्लीज रिमेंबर वन थिंग, डू नॉट कंपेयर योर सेल्फ विद अदर्स, ओके, आप खुद के लिए आप कॉम्पिटिशन हो, यू आर देयर विद यू ओनली, आप कई कॉम्पिटिशन है, एक इसको दिखाने के लिए उसको दिखाने के लिए कुछ मत करो, इफ यू आर फेल दैट डज नॉट मीन पूरे लाइफ में फेल हो गया भाई, वो एग्जाम ही एक सर हो गया, वापस कर सकते हैं आप, ठीक है। टेक अ वेरी सेंसेबल डिसीजन ऑन सेप्टेम्बर और द January 25, दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम, बिकॉज जैसे मैंने बोला कंसेप्चुअल क्लैरिटी है, एवरीथिंग इज ऑल ओके, थोड़े फन मार्क्स से गए तो आई कैन ऑब्वियसली डू इट, देन गो फॉर सेप्टेम्बर, इफ कंसेप्चुअल क्लैरिटी इज नॉट देयर, एब्सोल्युटली नॉट देयर, ओके, देन स्किप सेप्टेम्बर एंड स्ट्रेट गो फॉरवर्ड January 25 examinations, okay? Thank you so much, and if you need anything else, you can obviously visit the classes, okay? My name is CS Harshan Gaikwad, and you can obviously come down here at HGPA classes for more information. Thank you.